खांसी से परेशान हैं? सिर्फ 24 घंटे में राहत चाहते हैं? ये 3 घरेलू नुस्खे आपकी खांसी को तुरंत कम कर देंगे। पहला, गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक रस, इसे दिन में 2 बार लें। दूसरा, गर्म पानी की भाप में 2-3 बूंद अजवाइन डालें और 5 मिनट भाप लें। तीसरा, आधा चम्मच हल्दी को गुनगुने दूध में मिलाकर रात को पिएं। इनसे कफ ढीला होता है, गला खुलता है और खांसी तेजी से कम होती है। अगर समस्या ज्यादा हो तो डॉक्टर से सलाह जरूर लें।